Hi friend, today I will discuss about the NTPC examination which held on 12th August 2022। जैसा कि हम बताना चाहते हैं कि जो 12 अगस्त 2022 को जो NTPC का टाइपिंग टेस्ट हुआ था वो कैसे हुआ था। तो आपको बता दें कि जो आपका जो कीबोर्ड था वो एसर का था और ये जो लैपटॉप था वो भी एसर का था और एग्ज़ामिनेशन मेरा हुआ था, मतलब टाइपिंग का एग्ज़ाम हुआ था मेरा कच्ची पक्की रोड मुजफ्फरपुर में। तो वहाँ पे पैसेज काफ़ी आसान था। पैसेज आप देख सकते हैं कि कैसा था, जैसा कि आप देख लीजिए। तो ये पैसेज ये जो देखे हैं पैसेज, ये काफ़ी उससे भी आसान था। वहाँ पे ना तो ज़्यादातर कॉमा था, ना ही ज़्यादातर फुल स्टॉप था। लगभग 4-5 के आसपास फुल स्टॉप रहा होगा और 5-6 4 3-4 के आसपास, लगभग 4-5 के आसपास कॉमा रहा होगा। उसमें ना तो डिजिट का यूज़ था, ना ही क्वेश्चन मार्क का यूज़ था, ना ही ब्रैकेट का यूज़ था, ना ही मतलब केवल दो ही चीज़ यूज़ था। एक तो यूज़ था कि आपको फुल स्टॉप का, और एक यूज़ था आपका कॉमा का। वहाँ पे पैसेज था वो काफ़ी आसान था, मतलब काफ़ी ज़्यादा आसान। वर्ड कैसा था, तो जैसा कि एक जो वर्ड था वो लगभग 4 से 5 लेटर का था, और ऐसा करके लगभग 95% वर्ड जो था 4 से 5 लेटर का, मतलब 5 से अंदर का ही लेटर का था। और कुछ ऐसा लेटर था जैसे 6-7 लेटर रहा होगा, जो लगभग 6 से 7 लेटर का रहा होगा। यानी कुछ वर्ड ऐसा था जैसे 6 से 7 वर्ड का था। और पैसेज काफ़ी आसान था, और ना ही उसमें जो ये था इन्वर्टेड कॉमा जो होता है वो भी नहीं था। और पैसेज करना कैसे था, तो पैसेज जो था वो 300 वर्ड का था, और जो 300 वर्ड में जो 300 वर्ड का था उसमें आप 5% तक गलती कर सकते हैं। यानी 300 वर्ड का 5% मतलब 15 वर्ड्स तक आप गलती कर सकते हैं। उससे एक्स्ट्रा गलती करेंगे तो आपका स्पीड से गलत हो जाएगा। जैसे मान 35 स्पीड है और आपने गलती कर दिया 5 एक्स्ट्रा, ठीक है। तो उसमें से आप क्या होगा कि 5 एक्स्ट्रा गलती किए तो वो 5 स्पीड कम हो जाएगा, यानी लगभग 35 से सीधे हो जाएगा 30 पे। तो आप एक्यूरेसी को ध्यान में रखेंगे। और एक्यूरेसी आएगा कैसे, तो उसके लिए आप क्या करेंगे कि शुरुआती दौर में आप पहले से टाइप किए हुए हैं कुछ दिन, तो शुरुआती दौर में क्या करें कि धीरे धीरे 10 मिनट का टाइपिंग करें, आसान आसान, पहले इजी इजी हाथ बैठा लें, और टाइपिंग करने के बाद थोड़ा आराम कर लें, फिर उसके बाद फिर मारे टाइपिंग। इस तरह करते करते धीरे धीरे दिन भर मारते रहें, मतलब जब टाइम मिले तब मारिए। और जब एग्ज़ाम पास में आ जाए तो एक महीना पहले, 1 महीना या 10-15 दिन पहले क्या करें कि आप एक दिन में 10 बार 15 बार मारें। और एक बार में क्या करें कि जैसे 2-3 बार पैसेज मारे, 10-10 मिनट का, लगभग आधा घंटा तक मारे, 3 पैसेज मारे। और उसके बाद क्या करें कि थोड़ा रिलैक्स करें, अपने हाथों को थोड़ा एक्सरसाइज कर लें ताकि हाथ फ्री हो जाए। नहीं तो क्या होता है कि आप लगातार कंटिन्यू मारिएगा तो आपका जो स्पीड है वो डाउन हो जाता है। तो इसीलिए आप थोड़ा टाइम का लैप्स ले लें, और उसके बाद आप टाइपिंग करें। और दिन भर में आप कम से कम 10-12 बार कितना हुआ, लगभग 10-12 बार, कम से कम तो 10 बार ज़रूर कीजिए। चूँकि मान लीजिए अगर 12 बार भी करते हैं तो कितना हुआ, 6 बार किए तो 10×6 = 60, यानी 1 घंटा हुआ। 2 बार यानी 12 बार किए तो आपका 2 घंटा हुआ। तो एग्ज़ाम है तो कम से कम 2 घंटा तो बनता ही है। आप उससे भी ज़्यादा करें। आप जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आपका स्पीड आएगा, एक्यूरेसी आएगा। लेकिन एक्यूरेसी तभी आएगा जब आप थोड़ा टाइम लैप्स करेंगे, और स्पीड का तो आप जैसे मन करे वैसे मारे। और जो ये माउस कीबोर्ड, सॉरी, जो लैपटॉप था वहाँ पे वो एसर का, और कीबोर्ड भी एसर का। और जो पैसेज था वो एक बार मारने के बाद फिर से मैं पैसेज मार लिए तो क्या कीजिए कि आप इंटर की दबाइए और स्क्रॉल माउस का यूज कीजिए और पैसेज को ऊपर ले जाइए,
और जब स्टार्टिंग हो जाए तो फिर वहाँ से फिर स्टार्ट कीजिए। और टाइपिंग हुआ कैसे था, तो मेरा जैसा कि टाइपिंग स्टार्ट हुआ तो 1 मिनट के लिए वार्म अप दिया गया, मतलब 1 मिनट के लिए आप पैसेज मारिए और थोड़ा हाथ बैठ जाएगा 1 मिनट में। और उसके बाद 30 सेकेंड का लैप्स था उसमें, और 30 सेकेंड के बाद वो ऑटोमेटिक अपने आप ही 10 मिनट वाला पैसेज आया, और उसके बाद वो ऑटोमेटिक स्टार्ट हो गया। उसके बाद टाइप करते रहना, और ध्यान रखें कि नया नया है तो हाथ काँपेगा, फिर क्या होगा कि आपका थोड़ा अंदर से फीलिंग होगा कि क्या होगा, तो आप थोड़ा धैर्य बना करके टाइपिंग करें, क्योंकि आपका 10 मिनट में ही क्या होगा कैरियर बन सकता है आपका। तो थोड़ा धैर्य बना करके रखें, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।